हे गाइस, वेलकम टू टुडेज़ ब्लॉग। मेरा नाम आकाश है और आप देख रहे हो स्टे लाइव। आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बिकॉज़ मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा और आप अपना शेयर करना, इससे हमें एक सपोर्ट मिलेगा। बिकॉज़ मीटियोर रॉयल एनफील्ड की न्यूली लॉन्च बाइक है, तो डेफिनेटली इसके प्रॉन्स एंड कॉन्स ग्राउंड लेवल पे किसी को इतना आइडिया नहीं है। सो ऑफ कोर्स ये सभी को हेल्प करेगा। सो लेट अस स्टार्ट टुडेस वीडियो। आज की वीडियो में बात करेंगे बाइक के ब्रेकिंग इशू के बारे में, और ये इशू मैंने नोटिस किया ऑलमोस्ट हर एक मीटियोर ओनर को है। तो मैं आपसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा ये इशू मैंने कैसे फिक्स करा है। प्रॉब्लम ये था, जब भी रेयर ब्रेक प्रेस करता था तो ब्रेक के साथ साथ एक नॉइज़ आता था, और ये कोई नॉर्मल नॉइज़ नहीं था, स्लोली आवाज़ बढ़ने लगता था। मैंने फर्स्ट सर्विस में उनको ये इशू ऑलरेडी बताया था, तो उन्होंने पैड क्लीन करके वापस से फिट किया। तो 2 दिन तक नॉर्मल था बाइक, बट अगेन सेम इशू आने लगा। सो ये टाइम मैंने कस्टमर केयर पे कंप्लेंट रेज़ किया और उनको अपना प्रॉब्लम बताया। तो उन्होंने मेरा कंप्लेंट रजिस्टर्ड किया और एक कंप्लेंट नंबर दिया। ये देखो, ये क्या सामने है, और ये ऑटो वाले को भी अभी बीच में घुसना था, और सामने इतना बड़ा जाइंट कंटेनर, कितना टाइम लग गया वो टर्न करने को। और थोड़ी सी भी गलती हुई वो बेचारा मार तो अलग से खाएगा। इंडिया के रोड पे बहुत डिफ़िकल्ट ये सब चलाना, आपको पता है इंडिया का रोड का हालत क्या है। एनीवे, वापस कंटिन्यू करते हैं। रिमेंबर वन थिंग, जब भी आप कस्टमर केयर से कंप्लेंट रेज करते हो तो रॉयल एनफील्ड वाले पर्सनली आपके कंप्लेंट को ट्रैक करते हैं। और ये रॉयल एनफील्ड के सर्विस सेंटर वाले बेसिकली एजेंट होते हैं या तो डीलरशिप होते हैं। इनके पास डायरेक्टली जाने से बेटर आप कंपनी के थ्रू जाए ऑफिशियली, और ये ज़्यादा इफेक्टिव रहता है। कस्टमर केयर से बात करने के बाद मुझे आधे घंटे में कॉल आया, सर आप बाइक लेके सर्विस सेंटर आ जाओ, हम आपका इशू फिक्स करते हैं। तो मैंने सर्विस सेंटर बाइक लेके गया और वहाँ पे उन्होंने बाइक को इंस्पेक्ट किया, और इमीडिएटली उन्होंने पूरा डिस्क पैड निकाल के नया डिस्क पैड रिप्लेस कर दिया। अपनी बाइक वारंटी में, तो उन्होंने उसके पैसे चार्ज नहीं किया। अगर आपको भी सेम इशू है तो उनको बोलो आपके डिस्क पैड में फॉल्ट है, उसको रिप्लेस करो। अगर वो क्लीन करने से भी इशू फिक्स नहीं हो रहा है, डोंट वेस्ट योर टाइम। उनको बोलो यही काम नहीं है टू कीप विजिटिंग सर्विस सेंटर, उसका परमानेंट सोल्यूशन दो मुझे। एंड आई एम टेलिंग यू, आपने बाइक रॉयल एनफील्ड के कंपनी से परचेज की है, सो मेक श्योर जब भी आपको कोई इशू आए आप डायरेक्टली उनको कंप्लेंट रेज करो। लेट आर हैंडल इट। भले वो इशू सर्विस सेंटर वाले ही फिक्स करेंगे, बट आपका काम प्रोफेशनली होगा, ऑन ट्रैक। और मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, येस इट डज़ मेक अ डिफरेंस। सो विद दिस नोट आज का वीडियो मैं यहाँ पे ख़त्म कर रहा हूँ। अगर आपके पास कोई सजेशन या ओपिनियन है तो कमेंट में ज़रूर बताना। टिल देन, टेक केयर।